हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इजी सॉल्यूशन मोटर स्पोर्ट्स में। अगर आपके पास बजाज चेतक है और उसमें मोटर का इश्यू हुआ है और आपको आइडेंटिफाई करना है तो किस तरीके से मोटर का इश्यू हुआ है और किस तरीके से चेंज करते हैं, क्या प्राइस रहती है, सारे डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। और मैं पहले प्रॉब्लम दिखाऊंगा सॉल्व करके, उसके बाद भी आपको बताऊंगा कि किस तरीके से नॉइज़ रिड्यूस हुआ है। तो आगे की वीडियो में कमेंट आई थी कि आप सॉल्व करने के बाद नॉइज़ सुनाओ, तो मैं इस वीडियो में पहले नॉइज़ सुनाऊंगा क्या प्रॉब्लम है और उसके बाद सॉल्व करके मैं आपको दिखाऊंगा कि बाद में नॉइज़ एलिमिनेट होने के बाद कैसा दिखाई दे रहा है। अब सबसे पहले आप चेकआउट कर लीजिए। कुछ इस तरीके का नॉइज़ आपके स्कूटर में आ रहा है तो आपको समझ जाना है कि मोटर के अंदर दिक्कत है। अनइवन हार्श नॉइज़ आ रहा है और ये लोड पे नहीं था, हम चलाते हैं तो बहुत ज़्यादा नॉइज़ करता है। तो मैं जो पूरी प्रोसेस है वो फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको आराम से देखनी है कि किस तरीके से मोटर पूरी चेंज होती है तो इसको 0.5x पे पूरा वीडियो आप देख सकते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या प्रोसेस है मोटर को चेंज करने के लिए। मोटर में इश्यू होने की वजह से जो मोटर की जो नॉइज़ है वो बहुत ही ज़्यादा हार्श आती है। आपको मैंने सुनाई दी है, ऐसी आवाज़ आपके पीछे के टायर में आ रही है तो इसमें मोटर में इश्यू हो सकता है। तो आप ज़रूर से बजाज चेतक में चेक करवाएं, क्योंकि 3 या एक्सटेंडेड वारंटी है तो 5 साल की गारंटी रहती है। तो कोई भी दिक्कत आती है मोटर में तो 5 साल तक बजाज चेतक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस करके देता है। तो आप ज़रूर से, अगर ऐसा नॉइज़ आ रहा है तो आप ज़रूर से एक बार बजाज चेतक सर्विस सेंटर पे चेक करवाएं। अब मोटर ओपन चेंज करने के लिए लेफ़्ट साइड का जो कवर आता है उसको ओपन करना पड़ता है, और जो मैं आगे एक वीडियो बनाया था गियर बॉक्स का वो भी हमें ओपन करना पड़ता है। तो सारी प्रोसेस इस वीडियो में आप चेकआउट कर सकते हैं। हमने कवर ओपन कर लिया है और जो टर्मिनल लगे हुए रहते हैं वो भी हमने ओपन कर लिए, आप चेकआउट कर सकते हैं। ब्लू, येलो और रेड जिस तरीके से लगे हुए रहते हैं उसी तरीके से हमें ओपन करना है। अब इस तरीके से ये कवर ओपन करने के बाद हमें सामने की ओर जो गियर बॉक्स रहता है उसको ओपन करना है, क्योंकि जो मोटर है वो गियर बॉक्स के अंदर फिट होती है। तो सामने की ओर से हमें टायर निकाल लेना है सबसे पहले। उसके बाद जो गियर ऑयल है वो भी निकाल देना है, क्योंकि गियर बॉक्स ओपन करना होता है। तो गियर बॉक्स ओपन करने के लिए सबसे पहले हमें गियर ऑयल निकाल देना है और उसके बाद जो गियर बॉक्स के सारे बोल्ट है वो ओपन करके हमें गियर बॉक्स ओपन कर लेना है। और उसमें जो प्राइमरी गियर है वही हमें ओपन करना है, क्योंकि जो मोटर है वो डायरेक्टली प्राइमरी गियर पे लगी हुई हमें देखने को मिलती है। तो मेन गियर जो आता है उसको ही हमें ओपन करना होता है। वो ओपन करने से अब मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा गियर। राइट साइड में अपर वाला जो गियर है उस पर लगी हुई रहती है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो वो ओपन करने से जो मोटर है वो पीछे से ओपन हो जाती है, आप चेकआउट कर सकते हैं। अब इतना निकालने के बाद यहाँ पे जो मोटर के जो बोल्ट है वो हमें ओपन कर लेने हैं, और मोटर के बोल्ट ओपन करने के बाद जो मोटर है वो बाहर निकल जाएगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से मोटर हमें देखने को मिलती है। अगर नई मोटर की बात करूं मैं तो कुछ इसी तरीके से हमें नई मोटर देखने को मिलती है पूरी असेंबली के साथ में। सबसे पहले मैं उसकी प्राइस दिखा देता हूं, आप चेकआउट कर सकते हैं। 2025 की मैन्युफैक्चरिंग है और 13,500 रुपये इसकी प्राइस है। अगर आप वारंटी में नहीं है तो 13,500 रुपये प्राइस और लेबर चार्ज अलग से लगेगा। वारंटी में है तो फ्री ऑफ कॉस्ट रिप्लेस हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ इस तरीके से टर्मिनल के साथ वायर के साथ हमें मोटर देखने को मिलती है। तो इसको जिस तरीके से हमने पहले ओपन किया है उसी तरीके से हम फिर से फिट कर देंगे, आप चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले मोटर के बोल्ट लगा देने हैं जो सबसे लास्ट में हमने ओपन किए हैं। जिस तरीके से ओपन किया है उसी तरीके से हम इसको फिट कर देंगे। मेन जो प्रॉब्लम है जो हमें रखनी है ध्यान वो है कि जो 3 टर्मिनल आते हैं ब्लू, येलो और रेड, वो
कलर कोड के साथ में आते हैं, तो हमें जब भी लगाना है तो उसको चेक करके लगाना है कि वो सही कलर कोड में लगे, क्योंकि अगर नहीं लगेंगे तो मोटर फिर से प्रॉब्लम करेगी और स्टार्ट ही नहीं होगी मोटर। तो वो कलर कोड पे लगाने देने हैं और उसके बाद जिस तरीके से प्रोसेस किए उसी तरीके से रिवर्स प्रोसेस करके हमें मोटर लगा देनी है। अब मैं मोटर में इश्यू आ रहा है या नहीं रहा है उसके बारे में बताऊंगा कि बजाज की जो मोटर है वो इन हाउस डेवलप की गई मोटर है। उसकी वजह से बजाज की मोटर में बहुत ही रेयर केस में प्रॉब्लम आता है। ये मोटर में प्रॉब्लम बहुत ही रेयर केस में आया है, तो आपको वो भी ध्यान देना है कि कोई दिक्कत बजाज की मोटर में नहीं रहती है। अब मैं पहले नॉइज़ सुनाया था, अब फिर से आप नॉइज़ सुन लो कि प्रॉब्लम सॉल्व होने के बाद किस तरीके से रहता है। कुछ इस तरीके से नॉइज़ पूरा एलिमिनेट हो गया है, जो सब पहले नॉइज़ आ रहा था वो पूरा चला गया है। तो इस तरीके से मोटर चेंज करने से ये इश्यू सॉल्व हो चुका है। हम इसको फिटिंग करने के बाद राइड करके भी एक बार चेकआउट कर देंगे। अगर आपके स्कूटर में भी ऐसा कोई प्रॉब्लम आया है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, और कोई भी प्रॉब्लम है आपके स्कूटर में तो नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं ज़रूर से रिप्लाई दूंगा। थैंक यू।